सो मैं निकल तो करीम से कुछ खाने के बाद, लेकिन चलो कोई नहीं। उसके बाद वो लोग कन्वर्सेशन से कुछ खाने को दिया था, वो ट्राई किया, मुँह पे देते जा रहा था। स्टेशन में आके देखा हो गया था झगड़ा दोनों के बीच। झगड़ा देखने के बाद मैं अपने घर की तरफ चल दे रहा आहिस्ता-आहिस्ता। उसके बाद मेरी बहन मेरे को फ़ोन किया जाते-जाते, कुछ लेके आ जाओ। तो मैं चला गया बेकरी पे, जहाँ से मैं 2 पेस्ट्री लिया था एंड 2 केक लिया था, लेके चला आया था अपने घर के रास्ते।